असलकम माई डियर यूट्यूब फैमिली आज की इस वीडियो में आप लोगों से ट्रोज़र पैंट की स्टिचिंग शेयर की जा रही है जो स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताया जाएगा कि ट्रोज़र पैंट की स्टिचिंग किस तरह करते हैं वो भी प्रोफेशनल तरीके से और नहायत ईजी तरीके से जो किसी ने आज तक आप लोगों से शेयर नहीं की होगी तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब एंड लाइक कर लें साथ ही लगे बेल आइकन को जरूर ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो आप लोगों तक में पहुंच सके और आप लोगों से कोई भी स्टाइल डिज़ाइन और टिप्स ट्रिक्स डिज़ाइन के रिलेटेड मिस ना हो तो बिना देरी करे शुरू करते हैं तो ये बारह साल के बच्चे का ट्राउज़र है जिसके ऊपर पहले सबसे पहले हम आप लोगों को इजी तरीके से लास्टिक डालना सिखाएंगे क्योंकि हर बिगनर को जो घर घरेलू में खुवान काम स्टार्ट करती हैं तो उन्हें लास्टिक डालने का तरीका नहीं आता तो मैं सबसे पहले अपनी बहनों को लास्टिक का तरीका बताऊँगी और साथ ही साथ स्टिचिंग करने का तरीका बहुत ही नहाय इजी तरीके से अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि बहुत मेहनत लगती है आप लोगों के लिए वीडियो रेडी करते हैं हम ये आप लोगों का प्यार होता है जो हमें बुलंदियों तक पहुंचाता है सबसे पहले ये हमने कटाई कर ली हुई है इसकी ट्राउजर की अगर ट्रोज़र की कटाई ट्रोज़र पेंट की कटाई आप लोगों को नहीं आती तो हमारे चैनल पर विज़िट करें आप लोगों को मिल जाएगी या मैं एंड पे आप लोगों को ज़रूर मेंशन कर दूंगी एंड स्क्रीन पर तो आपने क्लिक करके ज़रूर ज़रूर से देख लेना नहायत इजी तरीके से बताया गया है तो ये हमारी कटिंग ऑलरेडी हो चुकी थी तो हमने इसका फ्रंट पार्ट देख लेना है ये गलती मत करनी है आपने क्योंकि बिगनर स्टार्ट में जिसका कलर सेम होता है फ्रंट सेम एक जैसा लगता है तो आपने पहले अच्छे से तसल्ली से बैठ के देखना है कि इसकी फ्रंट साइड कौन सी है या आप इस पट्टी से भी आरिया लगा सकते हैं जो ये साइड में पट्टी दी जाती है ना इसमें बड़ी जल्दी इजीली फ्रंट एरिया मालूम कर सकते हैं आप तो ये पट्टी वाली साइड हमारी पाँचे में आएगी तो ये हम नीचे रखेंगे तो ये ऑलरेडी हमारा फ्रंट और बैक सेलेक्ट हो चुका था सबसे पहले हम लोगों ने इनका कंबाइन हिस्सा जोड़ना है जो आसन होता है वो साइड हमने कंबाइन इसकी स्टिचिंग करनी है दोनों पार्ट पहले हम एक कर लेंगे फिर दूसरी साइड फिर इसके बाद हम लोग लास्टिक डालना सिखाएंगे फिर हम नीचे से मुकम्मल करेंगे जो टांगों वाली साइड पे सिलाई लगाई जाती है ना पाँचे तक वो हम बाद में बताएंगे पहले हम आसन इसकी सिलाई लगाना है बताएंगे तो हर फैब्रिक को आपने हाफ इंच मार्जिन ज़रूर से छोड़ना है ताकि बिल्कुल कॉर्नर पे आप लोगों ने स्टिचिंग नहीं लानी जो बिगनर है वो स्टिचिंग सिलाई नीचे उतर जाएगी और आप लोगों को प्रॉब्लम होगी आप लोगों ने हाफ़ इंच का मार्जिन ज़रूर ज़रूर रखना है आसान तरीके से बताऊँ तो मशीन के पाँव जो है पाँव के हिसाब से सिलाई किया करें दो पाँव के अंदाज़े से छोड़ देनी है जगह आप लोगों ने आप लोग किस किस शहर से हमें देख रहे हैं ये ज़रूर कमेंट में बताइएगा ताकि हमें मालूम हो सके कि हमारी वीडियो किस किस शहर में सिटी में देखी जा रही है क्योंकि नल की जो गोटी है उसका कलर भी सेम है ब्लैक है और फैब्रिक भी ब्लैक है तो आप लोगों को सिलाई नज़र नहीं आएगी इसके लिए माजरत लेकिन हम एंड पे इसका लास्ट में आपको फाइनल लुक जरूर जरूर शेयर करेंगे दिखाएंगे आप लोगों ने कपड़े के साथ जो मुकम्मल कटिंग की होती है उसके साथ साथ मुकम्मल कपड़ा बराबर रखते हुए सिलाई लगानी है जो मोटा कपड़ा होता है फैब्रिक पैदार होता है उससे सिलाइया और मशीन खराब भी हो जाती है और मशीन सिलाई अच्छे से नहीं देती अगर मशीन ख़राब हो जाए तो आप लोगों को तरीका नहीं आता तो आप लोगों ने मुझे कमेंट में बताना है मैं आप लोगों को मशीन ठीक करने का तरीका भी बताऊंगी और टोटली प्रोसीजर बताऊंगी आप लोगों को कि टांका जब ख़राब हो जाता है तो क्यों होता है वो भी बताऊंगी और मशीन को हम लोगों ने नीट एंड क्लीन कैसे रखना है ताकि हमारी सिलाइयाँ अच्छे से कपड़े पर चलें तो वो भी बताऊँगी आप लोगों ने जस्ट कॉमेंट ज़रूर करना है क्योंकि मोटा कपड़ा जब आता है तो मशीनें अक्सर ख़राब हो जाती हैं और प्रोफेशनल टेलर जो होते हैं वो बार बार मकैनिक के पास नहीं जाते वो ख़ुद से ही अपनी मशीन को ठीक करते हैं तो इन मैं आप लोगों को ज़रूर ज़रूर गाइड करूँगी कि मशीनें खुद से घर ठीक कैसे करते हैं ताकि आप लोगों को बाहर बार बार जाने की ज़रूरत ना पड़े और घर ही आराम से अपनी मशीन ठीक करें और सिलाई करते रहें कपड़े अब तो हमने दूसरी साइड ले ली है, एक इसकी मुकम्मल हो चुकी है तो I think कि ये कुछ ज़्यादा लोगों ने हाथ से जरूर से कपड़े को अच्छे से परफेक्ट जगह से लेके जाना है ताकि कपड़ा इधर उधर फिसले ना हमारी सिलाई ऊपर नीचे ना हो जाए तो हमारी दूसरी साइड पे भी देख सकते हैं स्टिचिंग मुकम्मल हो चुकी है ये देखा ये जो मोटा कपड़ा है ये पैदार कपड़ा है यहाँ पे हमारी सिलाई बिल्कुल ठीक आ रही है और यहाँ पे देखें थोड़ी ऊपर नीचे सी सिलाइयाँ हो रही हैं अगर जब आप लोगों की मशीन इस तरह से टांका कर दे तो आप लोगों ने कमेंट में ज़रूर बताना है आपकी आप ही आप लोगों को इसका तरीका ज़रूर बताएगी कि मशीन को ठीक कैसे करना है हम इसको ठीक कर सकते हैं तो दोनों साइडें हम लोगों ने आसन की स्टिच कर ली हैं और जो फ्रंट एरिया होगा आसन का वो हमारा हाफ या डेढ़ इंच इंच या हाफ इंच डाउन होगा वो हम आप लोगों को आगे चल के बताएंगे कि एक हमारी साइड बैक साइड क्यों बड़ी है और फ्रंट क्यों छोटी है ये आप लोगों ने वीडियो स्किप नहीं करनी ये आप लोगों के लिए बेनिफिट देगी क्योंकि जो झोल जो पड़ जाता है हमारे तो ये मैं बताऊंगी आप लोगों को लास्ट में फिर आप ये झोल पड़ना ख़त्म हो जाएगा जो शलवार के ट्राउज़र के खिंचाव पड़ जाते हैं वो पड़ना ख़त्म हो जाएंगे तो आप लोग देख सकते हैं हमारा फ्रंट फ्रंट पार्ट छोटा है इंच डेढ़ इंच आप लोगों को शायद दिखाई दे रहा होगा यहाँ से यहाँ तक और बैक हमारा बड़ा है तो हम अब इसमें लास्टिक डालेंगे इसमें फिर नेक्स्ट प्रोसीजर शेयर करेंगे तो हम हम नेफे में ये पट्टी ऐड करेंगे ये थोड़ी लाइक फैब्रिक की है आई मीन खिंचने से ये बहुत खिंचाव में बबल की तरह चिंगम की तरह खिंच जाता है तो ये नेफे में हम पट्टी ऐड करेंगे इसमें हमने बटन होल्स स्टिच बटन लगवाए थे जिसमें हमने ये सा डाला है ये हम लुक में आप लोगों को मुकम्मल दिखाएंगे ये हमारी फ्रंट फ्रंट साइड है जो हमने ये निशान लगवाए थे वो हमने इस तरह सेंटर में रखना है ताकि ये हमारी दोनों साइडें सेंटर में आएं आप लोगों ने इस फैब्रिक को क्योंकि ये बहुत मोटा होता है पैदार होता है तो आप लोगों ने यूं रख के स्टिच नहीं करना इसको आपने ओपन कर लेना है खोल लेना है दो हिस्सों में यूं करके इस तरह से तो फिर आप लोगों ने सिलाई लगानी है ताकि इजीली स्टिचिंग सिलाई हो सके आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो तो आप लोग देख सकते हैं हम पहले इसको इस कंबाइन करेंगे दोनों फैब्रिक को जोड़ेंगे आपस में सिलाई के साथ फिर इसको फ़ोल्ड करके वो भी हम आप लोगों से शेयर करते हैं आई होप कि आप लोगों को बहुत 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 आसान तरीके से मैं समझा रही हूँ आई होप कि आप लोगों को समझ में आ जाएगा जो मेरी सिस्टर मदर्स बिगनर है स्टार्टिंग में काम स्टार्ट करना चाहती हैं आप कपड़े का सिलाई का तो इनशाला ये आसान इजी तरीके से बहुत जल्दी सीख जाएंगी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ ज़रूर जरूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ये हमारा लाइक फैब्रिक है तो हमने इसको थोड़ा खींच के निफे तक जोर तक इसको मुकम्मल करना है तबीयत बहुत खराब है बट मैं आप लोगों के लिए फिर भी वीडियो जरूर जरूर बनाती हूँ तो ये वाली साइड हमने कंबाइन कर लिया है इसको स्टिचिंग कर ली है पूरी तो ये साइड अब हम लोगों ने इनको जोड़ना है ये हमारी आसन वाली साइड ही है अभी तक तो पहले हमने इसको जोड़ आपस में मिला लेना है फिर हम यूँ जब जोड़ मिल जाएगा ना तो फिर हमने इसको फोल्ड कर देना है फोल्ड करने के बाद ये जो सिलाई है आई होप की नज़र आ रही होगी आप लोग को इस सिलाई के ऊपर ऊपर हमने इसी फैब्रिक को रखते हुए यूँ थोड़ा सा फोल्ड करेंगे तो इस तरह से हम उसी सिलाई इस सिलाई के एरिए के ऊपर ऊपर से इस तरफ से लाएंगे ऐसे ही लाते हुए हमारे नेपा फोल्ड होता जाएगा तो इसमें आप लोग लास्टिक भी डाल के नेफा डाल सकते हैं बट हमने अभी लास्टिक नहीं डालना ऑलरेडी इसमें नारा डला हुआ है अगर आप इसमें लास्टिक एडजस्ट करना चाहें तो आप लोगों ने जैसे हमने स्टिच किया इसके अंदर हम लोगों ने इलास्टिक को रखना है और ऊपर से इसको फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है यो सही हो गया अगर फिर भी समझ नहीं आए तो आप लोगों ने कमेंट में ज़रूर बताना है हम आपको अगेन इस वीडियो के मुताबिक बना के समझाएँगे तो मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी लास्टिक डालने वाला तो वो आप लोगों ने ज़रूर ज़रूर देखना है जाके हम इसी के अंदर एडजस्ट करते हुए हमने लास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं लानी कोशिश करना है आप लोगों ने साइड आप लोग देख रहे हैं साइड से थोड़ा हटा के कपड़े के ऊपर हमने सिलाई लानी है लास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं आई तो वो हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर से अलग एक वीडियो बनाएंगे लास्टिक वाली ने फे में लास्टिक कैसे डालते हैं तो बट अभी हमको ही नाड़ा डाल दिया था ये ऑलरेडी इसके अंदर ही आता जाएगा खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएगा तो अब हमने इसको फोल्ड किया है अब फोल्ड करके हम इसके साथ ऊपर ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे आप लोग देख सकते हैं हम साथ ही साथ इसमें नाड़ा एडजस्ट करते जा रहे हैं कलर कॉम्बिनेशन सेम होने की वजह से आप लोगों को क्लियर नजर नहीं आ रहा बट मैं कोई स्टेप फिर भी कोई मिस कर जाऊँ या आप लोगों को समझ ना आए तो आप लोगों ने कमेंट में ज़रूर ज़रूर पूछना है इनशा मैं आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर दूंगी आपके आंसर क्वेश्चन का साथ साथ हम नाड़ा एडजस्ट करते जा रहे हैं इसके अंदर इसको फोल्ड करते जा रहे हैं और ऊपर हम डबल सिलाई करते हुए इसको क्लोज बंद करते जा रहे हैं तो फैमिली आप लोग देख सकते हैं हमने इसको फोल्ड कर दिया है अब तो हम इसको स्ट्रेट करके दिखा ये हमारी बैक साइड है और ये हमारी फ्रंट साइड इस तरह से आएगा कुछ इस तरह से आएगा इस तरह से ये हमारी बैक साइड अब हमने इसकी जो नीचे लेग वाली साइड है टांगों वाली पाँव तक जाती है पाँचे तक स्टिचिंग करना पहले हम पाचा फोल्ड करेंगे हमें लगभग एक इंच आधा हाफ इंच फोल्ड कर लें वो अपनी मर्जी आपकी आप अपने अकॉर्ड जितना पाचा फोल्ड करना चाहे रखना चाहे रख सकते हैं तो ये हमने पांचा फोल्ड कर लिया है हाफ इंच का अब तो हम दूसरा पाचा फोल्ड करेंगे अगर जो बिगनर हैं जो मास्टर हैं स्टिचिंग के उन्हें तो पता होता है कि पाँव सिलाई का पाँव किस तरह से देख के चलाना चाहिए जो बिगनर है अगर उन्हें पता नहीं कि स्टिचिंग जिनकी सीधी स्टेट नहीं आती ऊपर नीचे फैब्रिक से उतर जाती है या टेढ़ी हो जाती है तो उन्होंने कमेंट में ज़रूर मुझे बताना है और मैं उन्हें स्टेप बाय स्टेप वो तरीका बताऊंगी ताकि उनकी सिलाई ऊपर नीचे नहीं होगी और दूसरा टेढ़ी भी नहीं होगी बिल्कुल स्टेट सिलाई आएगी बस उन्हें यही गाइड करूंगी कि पाँव किस हिसाब से आप लोगों ने देख के रखना है फैब्रिक किस तरह से जाना चाहिए तो इनशाला इतने आसान तरीके से नहायत इसी तरीके से समझाऊंगी कि इन आप लोग खुद घर बैठे अच्छे से स्टिच कर लेंगे और आपकी सिलाई ऊपर नीचे और टेढ़ी बिल्कुल नहीं होनी हर सवाल पूछा करें मैं हर जवाब दूंगी हर सवाल का क्योंकि खामोशी हर बात का मसला नहीं होती जितना आप लोग पूछेंगे हर चीज़ उतनी नॉलेज इंसान को बढ़ती है और हुनर में इजाफा होता है